टॉप 3 यहाँ पे मैं आपको सीपीयूज बताऊंगा जो कि बहुत अच्छी खासी परफॉर्मेंस देते हैं आपके बजट के अंदर। सबसे पहले निकल के आता है वो AMD Ryzen 7 1700 आपको देखने को मिल जाता है। और आपको जो दूसरा देखने को मिल जाता है वो AMD Ryzen 9 3915X आपको देखने को मिल जाता है। और जो थर्ड आपको सीपीयू देखने को मिल जाता है वो इंटेल कोर i9 12900K आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस देता है। और यहाँ पे आपके बजट के अंदर भी ये आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आप लोग यहाँ में से कौन सा लेने वाले जिसमें कमेंट करके बताना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना।